कई लोग ये मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज नहीं होती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्पेस में साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में रहती है, जिन्हें रेडियो वेव के जरिए सुना जा सकता है। मैं आपको हमारे सोलर सिस्टम के कुछ प्लैनेट्स का आवाज सुनाता हूं। नंबर 1, सन। नंबर 2, वीनस। नंबर 3, मरकरी। नंबर 4, पृथ्वी। नंबर 5, मार्स। और अगर आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो जरूर करें।